तो गाइस फाइनली वी हैव रीच्ड आवर होटल. दिस इज़ होटल हॉलीडे इन. ये जो फ्रैंकफर्ट इंटरनेशनल एयरपोर्ट है उसके नज़दीक ही है. सो इट्स इन दी आउटस्कर्ट्स ऑफ फ्रैंकफर्ट. तो आज रात को यही डिनर करेंगे होटल में एंड देन टुमारो मॉर्निंग विल चेक आउट फ्रॉम हियर. एंड कल का प्लान है वी आर गोइंग टू स्विट्ज़रलैंड. सो आगे बताता हूँ मैं आपको आइटनरी फिर. सो लेट्स चेक इन दी होटल एंड विल हैव आवर डिनर. तो फाइनली गाइज वी हैव चेकड इन टू आवर होटल. ये है हमारा होटल का रूम, फ्रैंकफर्ट जर्मनी. तो यहाँ पे इज़ अ नाइस डबल बेड. यहाँ से बालकनी है. सो ओपन इट. वी हैव अ नाइस व्यू फ्रॉम हियर. अभी इट्स इवनिंग 8 PM बट सनलाइट बहुत है. और यहाँ पे इधर इज ये है होटल के बाहर के बालकनी का व्यू. हाय गाइस, गुड मॉर्निंग. तो आज है डे 6 एंड वी हैव फाइनली अभी मॉर्निंग हो गया. इट्स अराउंड 8 AM इन द मॉर्निंग. आज भी काफ़ी क्लियर स्काई है तो इट विल बी अ सनी डे. तो हमने अभी ब्रेकफास्ट कर लिया है होटल में एंड नाउ वी विल चेक आउट फ्रॉम हियर. और जैसा मैंने कल बताया था द नेक्स्ट स्टॉप इज़ वी आर गोइंग टू कुकू फॉरेस्ट इन जर्मनी, जहाँ पे जो कुकू क्लॉक्स होते हैं वो मैन्युफैक्चर करते हैं. तो उसका फैक्ट्री है. सो दे बेसिकली शो हाउ दे मेक दैट कुकू क्लॉक्स. और उधर ब्लैक फॉरेस्ट करके भी है. सो फर्स्ट वी आर गोइंग देयर. इट्स अराउंड 3 to 4 hours ड्राइव. और फिर उसके बाद विल हैव आवर लंच एंड देन विल गो टू again the river Rhine, this time in the Switzerland part. So we'll enter the Switzerland now and we'll go to the Rhine Falls which is in Switzerland. वो भी काफ़ी अच्छा experience है, the Rhine Falls. The cruise or the boat will take you closer to the falls and we can enjoy and see the falls from there, Rhine Falls. So आज फिर जाएंगे river Rhine. So आइए फिर चलते हैं. It's around 10:30 AM. हमने अभी हॉल्ट लिया है. वी आर ऑन आवर वे टू ब्लैक फॉरेस्ट जर्मनी. सो बीच में हॉल्ट है. एक और चीज़ इधर पता चली. सो द टॉयलेट्स हियर इन जर्मनी आर पेड टॉयलेट्स. सो यू कांट यूज इट फॉर फ्री. हियर इट गोज अराउंड €1 फॉर टॉयलेट इफ यू वांट टू यूज. सो मेक श्योर यू हैव चेंज विथ यू व्हेन यू आर ट्रैवलिंग बिकॉज इट कैन बी हेल्पफुल इन दीज प्लेसेस. बिकॉज आप कहीं पे भी द वॉशरूम्स एंड टॉयलेट्स आर नॉट फ्री. सो ये मेरे पीछे आप हाईवे देख सकते हो. स्टिल इट्स अराउंड 2 hours फ्रॉम हियर द ब्लैक फॉरेस्ट. सो लेट्स सी. आज भी बहुत सीनिक व्यू है इधर. यूरोप में हर जगह एक सीनिक. ये जो कैमरा है ये जस्टिफाई नहीं कर पाएगा यहाँ पे जो ब्यूटी है, द ग्रीनरी. स्पेशली अभी जो समर के स्टार्टिंग में इट्स टू ब्यूटीफुल. आप हर जगह रुक के इधर फोटोग्राफी कर सकते हो. इट्स दैट सीनिक. मज़ा आ रहा है. सो लेट्स सी अभी आगे चलते हैं. थोड़े फ़ोटोज़ खींचेंगे इधर और देन विल मूव फॉरवर्ड. सो गाइज फाइनली वी एंटर्ड दी ब्लैक फॉरेस्ट रीजन जहाँ पे कुकू क्लॉक्स बनते हैं. और ये मेरे पीछे आप ऊपर जो देख रहे हो ऑन द हिल्स दैट इज़ नथिंग बट दी ब्लैक फॉरेस्ट.
इसका नाम वैसे तो ये फॉरेस्ट ग्रीन ही है, बट देव गिवन दिस नेम बिकॉज ये फॉरेस्ट पहले बहुत डेंस हुआ करता था. इवन दी सनलाइट डिडंट यूज टू एंटर. सो कोई भी अगर वॉक कर रहा था तो भी इट वाज लाइक डार्क ब्लैक, इसलिए इसका नाम है ब्लैक फॉरेस्ट. और आप देख रहे हो इट्स क्वाइट सीनिक, एकदम ब्यूटीफुल. माई कैमरा वोंट बी एबल टू जस्टिस, बट एकदम मस्त. तो ये उसके पास ही एक टाउन है. सो वी हैव कम फॉर लंच हियर. वी विल हैव लंच एंड देन विल गो टू फैक्ट्री. So guys, we had completed our lunch. So nice local lunch था इधर. They had boiled vegetables and a couple of white sauce on top of that. And in the dessert we had black forest cake. और एक और interesting चीज़ इस जगह की, since this is the black forest region, जो केक है black forest, it's basically named from this region, the black forest cake. तो हमने लिया था ब्लैक फॉरेस्ट केक. सो या इट वाज क्वाइट नाइस. अब तक का वन ऑफ द बेस्ट लंच वी हैड, लोकल फूड. सो नाउ विल गो टू द कुकू ब्लॉक. सो लेट्स सी हाउ इट गोस. मेरे पीछे है द ब्लैक फॉरेस्ट और यहाँ पे घर और वो सब देख सकते हो. बहुत ही मस्त है. इट्स क्वाइट सीनिक दिस रीजन. मज़ा आ गया. ये इतना खूबसूरत है तो जस्ट इमेजिनिंग हाउ स्विट्ज़रलैंड वुड बी. ये एकदम नज़दीक है स्विट्ज़रलैंड बॉर्डर के. सो उधर भी आई थिंक इससे भी ज़्यादा मस्त होगा. बट यस, इट्स क्वाइट सीनिक एंड ब्यूटीफुल. से थोड़ा वॉक करके जाना. पीछे भी माउंटेन्स है और वो ब्रिज देख रहे हो, ट्रेन का ब्रिज है. सो इट विल बी क्वाइट एन एक्सपीरियंस. अभी भी मस्त ठंडा ठंडा हवा चल रहा है. सो लेट्स गो. Being here in Europe is just like being in heaven. Scenery or weather or greenery, the colors, it looks so saturated. तो point पे आपको you can stop and take photos. ये मेरे पीछे आप देख सकते हो क्लॉक जैसा बना है. ये कुकू क्लॉक जैसा. क्लॉक बिहाइंड. ये सब है पीछे मेरे कुकू क्लॉक्स. प्राइस इज़ अराउंड 125 to 250 euros. अलग अलग प्राइस है डिपेंडिंग ऑन द क्लॉक. यहाँ पे 2-3 स्टोर्स है. सो इफ़ यू वांट टू परचेज एनीथिंग यू कैन कम हियर एंड परचेज दीज क्लॉक्स. इधर भी है मेरे पीछे. क्वाइट गुड एक्चुअली. Decoration like this, and we have a house ready for the clock. So we have 4 cute ones. तो दोस्तों हमने अभी डेमो देख लिया कुकू क्लॉक, हाउ दे मेक इट. अच्छा इन्फॉर्मेटिव था. दे गिव डिस्काउंट्स एज वेल इफ़ यू बाई कुकू क्लॉक्स फ्रॉम हियर. बट हमको तो कुछ इंटरेस्ट नहीं था लेने में. सो वी केम डाउन. इधर फोटोग्राफी कर रहे हैं क्योंकि द प्लेस इज़ सो गुड. मेरे पीछे आप ट्री देख सकते हो.
इधर कैफ़ेज़ और वो भी है बैठ के खाने के लिए, अगर कुछ खाना हो तो। तो गाइस आप देख सकते हो इधर मेरे पीछे ब्लैक फॉरेस्ट और ये एरिया, हाउ ब्यूटीफुल दिस इज़। एक चारों तरफ ग्रीनरी, वेरी क्लीन, वेदर भी एकदम मस्त। इट वॉज द मोस्ट मेमोरेबल एक्सपीरियंस हियर इन जर्मनी। दिस वॉज ब्लैक फॉरेस्ट रीजन जर्मनी, कुकू क्लॉक फैक्ट्री। मज़ा आ गया इधर, फ़ोटोग्राफी भी मस्त हो गई। और ये रास्ता आप देख सकते हो मेरे पीछे, वाओ, हेवन ऑन अर्थ। नाउ वी आर हेडिंग बैक टू आवर बस, और इधर से हम जाएंगे अब स्विट्ज़रलैंड फ्रॉम हियर। एंड फिर आज जाएंगे हम रिवर राइन फॉल्स, रिवर राइन जो वाटरफॉल है उधर। तो वो भी एक क्रूज़ में होगा, एक बोट ले जाएगी हमें राइट एट द एज ऑफ द वाटरफॉल, विच इज़ वन ऑफ द बिगेस्ट वाटरफॉल इन यूरोप। अभी ऐसा बोला जाता है कि पर सेकेंड देर इज़ 7 लाख लीटर्स ऑफ वाटर being fallen down in the waterfall. So looking forward to that after this memorable experience. मेरे पीछे आप वो ब्रिज भी देख सकते हो, that is from where the train goes. And of course yes, here is the Cuckoo clock factory. यहाँ पे washrooms भी है, और if you want to eat something there is refreshments as well. So yeah, must come place, must visit. So please आइए इधर अगर आप यूरोप आए हो तो।